जम्मू कश्मीर के पहलगाम आतंकी हमले के बाद केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया है। गृह मंत्रालय ने देश भर में 7 मई को सिविल डिफेंस से जुड़ी मॉक ड्रिल करने के निर्देश दिए हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने 7 मई को देश के सभी राज्यों को एयर रेड सायरन संबंधी मॉक ड्रिल करने के निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश में भी इस दिन मॉक ड्रिल किया जाएगा। कल प्रदेश भर में मॉक ड्रिल होगी, जिसको लेकर डीजीपी प्रशांत कुमार ने कहा है कि कल प्रदेश भर में सिविल डिफेंस मॉक ड्रिल होगी। मॉक ड्रिल की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। पुलिस अफसरों को कड़े निर्देश दिए गए हैं। केंद्र की गाइडलाइन के अनुसार मॉक ड्रिल का आयोजन किया जाएगा। ब्लैकआउट के बारे में निर्देश दिए गए हैं। सिविल प्रशासन, पुलिस, फायर सर्विस और एनडीआरएफ की संयुक्त रूप से तैयारी में लगा हुआ है।